हे गाइस, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। कैसे हो आप लोग? आशा करता हूँ कि आप लोग ठीक होंगे। हम भी फर्स्ट क्लास हैं। तो गाइस, आज मैं बताने वाला हूँ आप लोगों को खांसी की घरेलू नुस्खे, देसी नुस्खे। तो हमारी वाइफ बनाएंगी। चलो चलते हैं। दवाई में अदरक कद्दूकस करना है। अदरक कद्दूकस करना है और गुड़ हो गया, ठीक हो गया। और हाँ, अदरक हो गया, गुड़ हो गया, 1 चम्मच घी। फिर इसको चूल्हे में पकाना है। तो ये गुड़ और अदरक आपने इसमें डाल दिया है कढ़ाई में, और 1 चम्मच गाय या भैंस का घी 1 चम्मच। ठीक है, इससे तो खांसी हो जाएगी और ज़्यादा घी से। खा के तो देखो। अच्छा, तुम्हारी खांसी सही होगी तो अच्छा, खांसी ठीक हो जाएगी 101%। परहेज भी करना पड़ेगा साथ के साथ। अच्छा, परहेज भी करना पड़ेगा। अच्छा, सौम्या को भी देना है, उसको भी हो रही खांसी? बच्चों को थोड़ी देना है, गर्म हो जाए। अच्छा, तो गाइस अभी ये रेडी हो रहा है। देखो गुड़ धीरे धीरे पक रहा है। इसको तोड़ना है, गुड़ को पूरा गलाना है। अरे फैन भी चालू है गाइस, देखना जरा कितना ठंडा हो रहा है, कितनी गर्मी लग रही है इसको। फैन क्यों खोला भाई? गंदी बात। तो गाइस लड़की को इतनी गर्मी लगती है, देख रहे हो कैसे खोला है इसने। तो गाइस अभी देखो इसका रंग कैसा हो गया है, बिल्कुल ब्राउन कलर में आ गया है। गाइस ये देखो इसका कलर देखो कैसा हो गया है, बिल्कुल ब्राउन कलर में। फाइनली गाइस हमारा ये देसी आइटम तैयार हो चुका है। सौम्या ले जा। ये देखो कितना अच्छा खाना, कितना टेस्टी है ये। ज़्यादा मत खाना, गर्म होता है। और इस दवाई को ज़्यादा मत खिलाइएगा, अगर आप यूज़ करोगे तो बच्चों को कम मात्रा में दीजिएगा। ले सौम्या, खा सकते हैं सुबह शाम 3 टाइम। और गाइस परहेज जरूरी है खांसी में। तो गाइस मैंने आप लोगों को अभी दिखाया खांसी रोकने की दवा, देसी जुगाड़ था। इससे खांसी एकदम सही हो जाती है। आप लोग भी ट्राई करके देखिए, और आपको यह नुस्खा कैसा लगा लाइक कमेंट और शेयर करके हमें ज़रूर बताइएगा। थैंक यू, बाय बाय।